ये अंकल फोन पर अपने घर बात कर रहा होता है। तभी ये लड़की रस्सी से बैग को पैर के साथ बांध देती है और अंकल का मोबाइल लेकर भाग जाती है। तभी ये अंकल लड़की के पीछे भागता है। तभी एक लड़का इस अंकल का बैग लेकर भाग जाता है। तभी अंकल को कुछ समझ नहीं आता है, उधर बैग इधर मोबाइल किधर जाए। फिर थोड़ा देर बाद ये दोनों यहाँ मिलती है। तब लड़की बोलती है, मोबाइल तो ठीक है, अब बैग को खोल के देखो तो क्या है। अब बैग में जो मिला वो देखकर आपके पसीने छूट जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आए। जब ये लड़का बैग को खोलता है तो इसमें करोड़ों का रुपए मिलता है।